Hello and welcome back to your own YouTube channel H for Hindi 1 to 1 Learn idioms through translation और आज का idiom है cry over spilled milk। अब इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं वो सीखते हैं, वो भी ट्रांसलेशन के माध्यम से, जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग हो पाए बहुत ही बेहतर। लेकिन शुरू करने से पहले फटाफट से सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपके लिए तो फ्री है लेकिन मुझे काफ़ी इंकरेज करता है। करते हैं शुरुआत। क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क का मतलब होता है कि जो हो गया सो हो गया, अब उस पर पछताने से कोई फायदा नहीं है, उसका कोई अफसोस मनाने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अब जैसे पहला वाला स्टेटमेंट है, जो हो गया उस पर पछताने से कुछ नहीं मिलेगा, अब आगे बढ़ो। तो इसके लिए हम कहेंगे देयर इज नो यूज। अब ये ध्यान रखिएगा, देयर इज नो यूज ऑफ का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। इट्स नो यूज या फिर देयर इज नो यूज का इस्तेमाल करने के बाद आप ऑफ को ओमिट करिए और सीधा ही लिखिए क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। देयर इज नो यूज क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। अब आगे बढ़ो, तो इसके लिए आप कहेंगे मूव ऑन। देखिए, मूव ऑन अपने आप में एक कंप्लीट थॉट है और दिस नो यूज क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क, ये भी अपने आप में कंप्लीट थॉट है और बीच में कोई कंजंक्शन है नहीं। तो ऐसे में आपको यहाँ पर एक सेमीकोलन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये रहा हमारा पहला स्टेटमेंट, दिस नो यूज क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क, मूव ऑन। पुराने नुकसान का अफसोस करने से कुछ नहीं बदलेगा। तो इसके लिए आप कहेंगे क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। अब कुछ नहीं बदलेगा, won't change। पुराने नुकसान की बात हो रही है यहां पर, तो इसके लिए आप कहेंगे past losses। crying over spilled milk won't change past losses। फिर आता है जो नौकरी चली गई उस पर सोच सोचकर परेशान होना बेकार है। इसके लिए आप कहेंगे worrying over the lost job। अब उस पर सोचकर परेशान होना बेकार है के लिए आप सीधा सीधा कह दीजिए इज क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। एक काम करता हूं, मैं इसको पूरे को कॉपी करके रख लेता हूं सो दैट अगले स्टेटमेंट में मैं बस इसको सीधा ही पेस्ट कर दूं। सो वरिंग ओवर द लॉस्ट जॉब इज क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। बीते हुए मौके वापस नहीं आते, उन पर पछताने से कुछ हासिल नहीं होता। इसके लिए आप कहेंगे लॉस्ट अपॉर्चुनिटीज, बीते हुए मौके, लॉस्ट अपॉर्चुनिटीज वापस नहीं आते के लिए आप कहेंगे डोंट कम बैक। ये तो आपको पता ही है। उन पर पछताने से कुछ हासिल नहीं होगा, इसके लिए आप कहेंगे सो देयर इज नो पॉइंट और फिर क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। लॉस्ट अपॉर्चुनिटीज डोंट कम बैक, सो देयर इज नो पॉइंट क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। पुरानी गलतियों को लेकर रोते रहने से कुछ नहीं बदलने वाला। अब इसे कैसे ट्रांसलेट करेंगे? क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क, और इसमें सी को पहले मैं कैपिटल कर देता हूं और फिर कहा जा रहा है कुछ नहीं बदलने वाला, वोंट फिक्स पुरानी गलतियां, पास्ट मिस्टेक्स। क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क वोंट फिक्स पास्ट मिस्टेक्स। असफलताओं को लेकर बार बार अफसोस करना समय की बर्बादी है। अब इसके लिए आप कह सकते हैं रिग्रेटिंग फेलियर्स। रिग्रेटिंग, अफसोस करने का के लिए इंग्लिश होती है रिग्रेट। सो रिग्रेटिंग फेलियर्स, बार बार अफसोस करना असफलताओं को लेकर, ओवर ओवर एंड ओवर। रिग्रेटिंग फेलियर्स ओवर एंड ओवर इज जस्ट क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। रिग्रेटिंग फेलियर्स ओवर एंड ओवर इज जस्ट क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। जिंदगी में आगे बढ़ो, पुरानी बातों पर रोने से कुछ हासिल नहीं होगा। सो मूव फॉरवर्ड इन लाइफ, मूव फॉरवर्ड इन लाइफ। पुरानी बातों पर रोने से कुछ हासिल नहीं होगा, तो इसके लिए आप कह सकते हैं क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क वोंट, कुछ हासिल नहीं होगा तो वोंट हेल्प कह सकते हैं यहां पर, या फिर वोंट गेट यू एनीथिंग। कुछ कुछ हासिल होने की बात हो रही है, सो वोंट गेट यू एनीथिंग। वोंट हेल्प इतना भी काफी है क्योंकि ये काफी हद तक इंटेंडेड मीनिंग जो है, इंटेंडेड मैसेजिंग जो है, उसे ये कन्वे कर पा रहा है। अब देखिए, यहाँ पर ये वाला क्लॉज जो है अपने आप में इंडिपेंडेंट है और अगला वाला भी इंडिपेंडेंट है, तो फिर से मैंने यहाँ पर सेमीकोलन का इस्तेमाल कर लिया। बीती बातों को भूलना सीखो, हर समय पछताने से कुछ नहीं होगा।
सो लर्न टू फॉरगेट लर्न टू फॉरगेट बीती बातों को। द पास्ट द पास्ट कॉन्वर्सेशन मत कहिएगा, वो लिटरल ट्रांसलेशन हो जाएगा यहाँ पर। पास्ट में की हुई बात की बात नहीं हो रही है। ये एक जेनेरिक स्टेटमेंट है जहां पर कहने का मतलब ये है कि पास्ट को, अतीत को भूलना सीखो। फिर हर समय पछताने से कुछ नहीं होगा, तो इसके लिए फिर से आप कह सकते हैं देयर इज नो यूज क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। अब फिर से यहाँ पर एक सेमी कोलन का इस्तेमाल कर लेते हैं, क्योंकि कंजंक्शन तो है नहीं। जो बीत गया उसे सोचकर परेशान मत हो, यह केवल समय की बर्बादी है। अब इसका ट्रांसलेशन क्या होगा वो आप सोचिए। आपको मैं एक पार्ट मैं बता देता हूँ, एक क्लॉज मैं बता देता हूँ। आप कह सकते हैं जो बीत गया उसे सोचकर परेशान मत हो, तो इसके लिए आप कह सकते हैं डोंट स्ट्रेस ओवर व्हाट्स गॉन। जो हो चुका है, जो बीत चुका है, अ, उसके वो बारे में सोचकर परेशान मत हो। अब बाकी का सेंटेंस क्या होगा वो आप सोचिए, डालिए उसे कमेंट बॉक्स में, और जाने से पहले सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करके जाइएगा। मिलते हैं जल्दी।